क्या हो गया? बहुत देर तक खांस रहा तू। अबे यार रात से बहुत ज्यादा खांसी हो रही है, क्या करूं? अरे विक्स की गोली ले ली क्या तुमने? हाँ ले ली यार। तो सिरप ले ले कोई सी। अबे सब ले लिया भाई, जो खस्ते में कहा होगा घेट में बलगम अटक रहा बहुत ज्यादा। फिर भी ना जा रही? नहीं जा रही भाई। मेरे पे एक आइडिया यार। क्या? मेरे पे तेजाब की बोतल रखी है, उसे पी लिए। अब भी ला नहीं। अंकित भाई मरवाओगे क्या? तो वैसे गले में खस्सी हो रही है, उसकी वजह से ऐसी हो रही है, गला जलवाओगे क्या मेरा? तेल ले रखी है। ओए कहाँ आ रहा है? आजा, ले जा ले जा।